स्टेज पर इनवाइट करूंगा डॉक्टर फहीम अख्तर साहब को कि वो आए और अपने इजाज़त का ख्याल करें। एक दफा फिर क्लैपिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले एम शाह ट्रेडर साहब का, मोहम्मद शाह साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उन्होंने आपसे मुखातिब होने का, आपसे इल्म शेयर करने का, आपसे मुलाकात करने का और आपके साथ इस खूबसूरत वादियाँ देखने का मौका दिया है। मैं उसका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज का जो टॉपिक है होम्योपैथी के हवाले से है, गाल स्टोन के हवाले से है। बहुत सारे हमारे दोस्त होम्योपैथी के किडनी स्टोन तो स्किन टू में निकाल रहे हैं, लेकिन जब उनके पास गाल स्टोन का पेशेंट आता है तो वो परेशान होते हैं। तो आज मैं उन दोस्तों की परेशानी दूर करना चाहता हूँ। बहुत सारे ऐसे केस होते हैं, लोग कहते हैं इसका ऑपरेट कराएं, ये ऑपरेट के अलावा हल नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम होम्योपैथी में इसका हल करते हैं। चंद दिनों में ये रिमूव हो जाती है और उसका जो पेन होता है वो शदीद किस्म का पेन होता है, वो भी इससे बेहतर हो जाता है। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि टाइम भी काफ़ी हो गया, और ये भी मैं दोस्तों से आज करूँगा जो भी स्टेज पे है शॉर्ट टाइम में, क्योंकि अगला जो नेक्स्ट प्रोग्राम है उसको एंजॉय करना है। गाल स्टोन पीते की पथरी, इसकी आप दोस्तों से वजूहात, अलामात और परहेज और इसकी मेडिसिन आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले अच्छा, इसके अलावा मैं आपसे बुखार, खांसी, ड्राई कफ, वीक कफ और गले की खराश, फ्रूट प्रॉब्लम, इसकी भी चंद मेडिसिन ऐसी आप दोस्तों से शेयर करूंगा जो स्किन टू में पेशेंट रिलीफ महसूस करेगा। पहले हम बात करते हैं पित्ते की पथरी। वजूहात ज़्यादा तो ये मोटापे की वजह से स्टोन बनता है, और दूसरी जो इसकी अलामात है वो कोलेस्ट्रॉल के बाद 75% ये स्टोन पथरियाँ बनती हैं। और पथरियों का जो रंग होता है वो ज़्यादातर पीला होता है, और 25% पथरियाँ सफरा से मिलके बनती हैं। 75 जो स्टोन होता है वो कोलेस्ट्रॉल से बनता है, और 25 जो होता है वो सफरा से बनता है। ये बीमारी मर्दों की निस्बत ज़्यादातर खवातीन में होती है, मर्दों में कम होती है, खवातीन के अंदर ये स्टोन, ये पथरी बनने का अमल जो होता है ये ज़्यादा होता है। और दूसरी एक और वजह, चौथी जो वजह होती है वो शुगर भी बन सकती है। शुगर की वजह से भी स्टोन बनने में देखा है इसको। अब इसकी जो अलामात हैं वो ये है कि पित्ते की सोजिश के बाद, पित्ते में पथरी के बाद शदीद दर्द होता है। अगर सोजिश भी हो जाए पित्ते के अंदर फिर भी दर्द होता है, अगर स्टोन भी हो उससे भी शदीद किस्म का दर्द होता है। आप ये अंदाजा नहीं कर सकते कि ये दर्द पित्ते की सोजिश के पास है या पित्ते की पथरी का है। पित्ते में पथरी का बैस पित्ते की सोजिश होना, लेकिन कई मरतबा ऐसा भी देखने में आया है, कई साल गुजरने के बावजूद कोई तकलीफ सामने नहीं आती। अगर स्टोन है फिर भी पेन नहीं होता, सोजिश है फिर भी पेन नहीं होता, कई साल पता भी नहीं चलता, लेकिन अचानक ये देखने को मिलता है। अगर पित्ते की नाली में पथरी फंस जाए तो ये कैफियत शदीद तकलीफ का बायस बनती है। इस बीमारी में कई साल कोई अलामत पैदा नहीं होती, लेकिन अगर अलामत पैदा हो, अचानक ही शुरू हो जाए तो शदीद दर्द होता है। मतली, कै, बुखार हो जाना, पेट फूल जाना, पित्ते का मकाम पर दबाव हो जाना, हरकत से अलामत ये ज़्यादा होती हैं। अगर पथरी कॉमन बाइल डक्ट में फंस जाए तो ये कार हो जाता है। कॉमन बाइल डक्ट ये नाली पित्ते से जिगर को मिलाती है, और ये थी इसकी अलामात और वजूहात। पित्ते का अल्ट्रासाउंड
ये भी लाजमी कराना होता है। अगर आप मरीज का अल्ट्रासाउंड करवाएं तो आप देखेंगे पित्ते का साइज कितना बड़ा हुआ है, इसमें पथरियां मौजूद हैं या नहीं है। टेस्ट कराने से भी पता चलता है कि स्टोन है कि नहीं। इसका जो टेस्ट होता है वो CBC आप कराएंगे और ESR का लेवल भी बड़ा होता है तो पता चलता है ये स्टोन है। और जो रिवायती मेडिसिन है जो इसका इलाज है वो आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहली जो मेडिसिन है वो बर्बरिस वल्गरिस है। अगर ये अकेली भी दी जाए तो ये पथरी को रिमूव कर देती है, तहलील कर देती है, खत्म कर देती है। और इसके साथ आप 3 दवाइयों का कॉम्बिनेशन भी दे सकते हैं, जैसे कॉर्डस, चेलिडोनियम, चेनेंथस। ये भी 3 दवाइयाँ बड़ी बेहतरीन है जो स्टोन को बेहतर करती हैं। अगर शदीद किस्म का दर्द है तो चाइना आप 1/200 इस्तेमाल करेंगे तो दर्द फौरन रिलीफ हो जाएगा, इसका फौरन आपको बेहतर करेगा। बायोकेमिक का बहुत ज़्यादा होम्योपैथी में रूल है। जिस्म के अंदर अगर नमकियात की कमी हो जाए तो इंसान बीमार होना शुरू हो जाता है। तो इसमें 3 दवाइयों का आप कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, लेट्रम, कालीबी और फेनाफार। ये 6x में आजकल लिक्विड भी मिल रहा है आपको, टैबलेट फॉर्म में भी आ रही है, आप ये इस्तेमाल करा सकते हैं। अगर हल्का हल्का दर्द रहता है तो मैकफास्ट 6x गर्म पानी के साथ देने से दर्द खत्म हो जाता है। अब 2-4 जो मेडिसिन है जो मैं अपनी प्रैक्टिस में जो मेरा नुस्खा समझे, क्योंकि होम्योपैथी में नुस्खा नहीं चलता, लेकिन ये मैं कामयाब मेडिसिन है जो इनकी तरतीब दी हुई है। अगर दोस्तों ये इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बड़ा इसका फायदा होगा। इस तरह ये होता है कि मैं कोलेस्ट्रोल जो है ना 1 पहले 3 खुराकें देता हूँ, एक सुबह, एक दोपहर, एक शाम को। ये आपने पहले दिन देनी है। दूसरे दिन आपने चेलिडोनियम 1 mg की 3 खुराकें देनी है। तीसरे दिन आपने लैकोपोडियम 1 mg की 3 खुराकें देनी है। ये 3 दिन आपने 3-3 खुराकें देनी है ये गॉलस्टोन के अंदर। और साथ आपने जो कॉम्बिनेशन देना है वो अपना खुद बना के देना है, वो बर्बरिस, डायस्कोरिया, फैलकोरी और कार्डस। ये बड़ी जबरदस्त मेडिसिन है। मेरी प्रैक्टिस में ये कॉम्बिनेशन बना हुआ है। जैसे ही पेशेंट आता है तो यही 200 दवाइयाँ इस्तेमाल कराता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये स्टोन खत्म हो जाता है हमेशा के लिए। और जो पेन होता है, दर्द होता है, वो बेलाडोना, डायस्कोरिया और कैलकेरिया कार्ड, ये दर्द की जो जबरदस्त दवाइयाँ हैं। तो ये 3 दवाइयाँ आप देंगे, आप इंजेक्शन का रिजल्ट बाद में होगा, ये जुबान पे जाकर फौरन असर करेगी। तो अब इसकी जो ज़रूरी हिदायत है आपने मरीज को जो बताना है, मरीज को हल्की और हजम ग़िज़ा देनी है, चिकनाई बंद कर देनी है। मूंग की दाल की खिचड़ी ये जिगर के अमराज और पित्त के अमराज में बहुत ज़्यादा मुफीद है। गर्म पानी में नींबू का रस मिला के ये देने से ये भी फ़ायदा होता है और ये हाजमे को तकवीत में मिलती है, क्योंकि पित्त और जिगर की बीमारियों में हाजमा अक्सर ही कमज़ोर और खराब रहता है। ये थी दोस्तों आज गॉलस्टोन के ऊपर जो बात की है। आप अगर ये इस्तेमाल करेंगे, मैं 23 ईयर्स से ये इस्तेमाल कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ा ज़बरदस्त इसका रिजल्ट मिल रहा है। अब आप 1 मिनट की बात जो अक्सर होम्योपैथ डॉक्टर परेशान होते हैं, फीवर, बुखार का पेशेंट जो ही आपके पास आए, जितना ही तेज बुखार हो उसको आपने पैरोजीनम 1 mg की एक खुराक देनी है। पैरोजीनम 1 mg, या बुखार 100 पे है या प्लस है 100 है तो ये फौरन उसको बुखार उतार देता है। और दूसरी खुराक आपने देनी है बेलाडोना सीएम और सल्फर 200। ये किसी किस्म का बुखार है, जैसे मौसमी बुखार है, सर गर्म है, पाँव ठंडे हैं, जिस्म गर्म है, यकीन करो ये एलोपैथी की दवाई से भी ज्यादा रिजल्ट देता है। मैंने आज तक कोई पेशेंट बुखार का ऐसा नहीं है जिसको रेफर किया हो और इन्हीं मेडिसिन से मैंने कवर किया है। पैरोजीनम 1 mg, दूसरी खुराक आपने बेलाडोना सीएम सल्फर 200, फौरन स्किन में बुखार उतर जाता है। फिर आपने आगे उससे ना सिम्टम लेनी है कि आपको प्यास लगती है, मरीज से पूछना है
अगर शदीद किस्म की प्यास लगती है, गिलास पानी ज्यादा पी रहा है, गिलास भर के जब पी रहा है, तो आपने ब्रायोनिया देनी है। अगर वो कह रहा है कि मुझे प्यास कम लगती है, एक घूंट पानी पीता हूं, तो फिर आपने आर्सेनिक देनी है। और इन्हीं अलामात पे बुखार स्किन में खत्म हो जाता है। अगर उसके जिस्म के अंदर दर्द है, थकावट हो रही है, तो फिर आपने रिस्टार्ट देनी है, वानेम लेके फिर 30 देनी है। ये चंद दवाइयाँ हैं, इन्हीं से ही बुखार ठीक हो जाता है। और फिर आपने एक सिम्टम लेनी है मरीज से, क्या आपको सुस्ती हो रही है? अक्सर मरीज होते हैं ना, बुखार हो जाता है, लेटा पड़ा है, सुस्त हो जाता है, वीकनेस हो जाती है, आसाब कमजोर हो जाते हैं, पट्टे कमजोर हो जाते हैं। फिर उसी दवाई जो हम रास्ते में जिक्र कर रहे थे, जो माइंड की दवाई आपको बताइए मुख्तलिफ डिजीज के ऊपर, जलसीमिया में ऐसी दवा है, एक ही अलामात हमने पूछनी है, आपको सुस्ती हो रही है, जिस्म ढीलापन हो रहा है, तो जलसीमियम देने से ये तबीयत ठीक हो जाएगी। अच्छा, उसके बाद आपने एक और सिम्टम लेने, क्या आपके जिस हड्डियों में भी दर्द हो रहा है? अक्सर मरीज कहते हैं कि हमारे हड्डियों में दर्द हो रहा है, तो हड्डियों के दर्दों की एक ही दवा है, वो है यूपोटेरियम पार, तो वो देने से ये भी सिम्टम खत्म हो जाएगी। लेकिन आपने पहले वो पैरोजिनम, बेलाडोना, तो सल्फर तो आपने लाजमी देनी है, जो फौरन बुखार को ठीक करेगी। मैंने 3 दवाइयों का कॉम्बिनेशन बनाया, वो मिला के मैं अक्सर मरीजों को देता हूँ, क्योंकि ये 3 अलामात उसके अंदर होती है, जैसे बेलाडोना, ब्रायोनिया और जलसीमिया। ये तीनों दवा आप देंगे, उसके अंदर बुखार भी कम होगा, प्यास भी कम होती है, और वीकनेस वगैरह भी होती है। जो छोटे बच्चे हैं उनको आप एपीजी, एकोनेट, बेलाडोना, जलसीमियम, ये 3 दवाइयाँ दें, बार बार दें, उसका बुखार फौरन ठीक हो जाएगा। तो अब लास्ट बार खांसी के लिए लोग परेशान होते हैं, कुछ खांसी, जैसे आप हम इस मौसम में आए हुए हैं, तो बॉडी एक्सेप्ट नहीं करती, कहीं गर्मी कहीं सर्दी, आप पैदल चलते हो तो जिसम हीटअप हो जाता है, फिर ठंडी हवा लगती है तो उससे भी गला खराब हो जाता है। तो वो रिक्सटॉक्स और डल का हमारा बेहतरीन दवा है। लेकिन जो आपके पास ड्राई कफ के मरीज आते हैं, आपने ट्यूबर वानेम देनी है, दूसरी खुराक आपने हेपासस देनी है, तीसरी आपने स्पॉन्जिया वानेम की देनी है। दोस्तों, ये कीमती लफ्ज है, यकीन करें अगर आप प्रैक्टिस में इस्तेमाल करेंगे तो दुआएं देंगे। और एकोनेट, बेला, हेपासस, स्पॉन्जिया 200 बड़ों को और बच्चों को 30 में। ये ड्राई कफ के लिए बेहतरीन मेडिसन है, यही मेडिसन है ड्राई कफ में, फौरन उसको जो ठीक कर देते हैं। और वीट कफ, बल्कि खांसी, पैसिलिना वानेम के खुराक देनी है, दूसरी खुराक आपने स्टेनम बैटरी देनी है, तीसरी खुराक आपने इंटम टार्ट की देनी है। और इंटम 200 और पुरोनियम ड्राप 200। ये भी मेडिसन आप सुबह शाम देंगे तो ये बल्कि खांसी इससे ठीक हो जाएगी। और गले की खराश के आजकल बहुत सारे पेशेंट होते हैं, जैसे गले की खराश होती है, 3 दवाइयों का आप कॉम्बिनेशन बना लें, ब्रायोनिया, र्यूमेक्स और मेंथोपेथर। ये 3 दवाइयाँ आप बना के जो भी पेशेंट एक ही गोली चुसाएंगे, फौरन गले की खराश ठीक हो जाएगी। तो तकलीफ के लिए माजरत, आपने मुझे बर्दाश्त किया। तो मेरी कोशिश होती है कि मैं दोस्तों से अपना हेल्प शेयर करूं। जो होम्योपैथी को समझते हैं वो तकलीफ क्या, वो सब कुछ बर्दाश्त करते हैं, दूर दराज भी जाते हैं सीखने के लिए। हम भी पूरे पाकिस्तान में याद रखना, ये थोड़ा सा एक काविश थी मेरी, आप दोस्तों से शेयर किए, अल्लाह कबूल करे। अस्सलाम इसके लिए ज्यादा क्लैपिंग कर रहे हैं, इसके साथ सारे करते हैं हम निकालना सकता। ये हमारा भतीजा है, इसके बाद राशिद, ये सबसे पहला होता है जो खमोश डाल, तो आप लोग इतनी क्लैपिंग करते हैं, इसकी खामोशी तक